नमस्कार दोस्तों, आपका भानु स्वास्थ्य केंद्र में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज एक ऐसी बीमारी का नाम लेने जा रहा हूं जिसका एलोपैथी में इलाज नहीं है। तो दोस्तों, बीमारी का नाम तो मैंने बता दिया, लेकिन इलाज बताने से पहले ये ज़रूर कहूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ये इसलिए है दोस्तों, ये वीडियो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हिचकी जो है, हिक्का रोग इसको बोलते हैं, वो घर में आपको कभी भी, किसी को भी, बच्चा, बुजुर्ग, नौजवान, किसी को भी हो सकती है। और हिचकी जो रोग है, जैसे कभी कभी तो आदमी को 1-2 मिनट के लिए हो जाती है, लेकिन जिसको ये हटती नहीं है, महीने हो जाते हैं, दिन बीत जाते हैं, सालों बीत जाते हैं, ये रोग नहीं जाता है। जो हिचकी रोग है या हिक्का रोग इसको बोलते हैं दोस्तों, इसके बहुत सारे कारण हैं। और हिक्का रोग वाले जिनको हिचकी आती है वो 2 चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। अत्यधिक भोजन एक बार ना करें और अत्यधिक जल जो है वो एक बार ही ना पिएं। तो ये कारण तो दोस्तों हिचकी रोग के भी बहुत हैं, लेकिन वीडियो लंबा चला जाएगा, मैं उस बात को नहीं घसीटूँगा। इसका छोटा सा जो टिप्स है वो मैं बता देता हूँ कि ये जो मोर पंख होता है, इसकी जो भस्म होती है बाज़ार में मिल जाती है। मोर पंख, मयूर भस्म जिसको बोला जाता है, और थोड़ी सी मयूर भस्म लेकर के आप उसको शहद में मिला करके आप इसको खा सकते हैं और जो आपका हिचकी वाला रोग है, हिक्का रोग जो है, वो ख़त्म हो जाएगा। दूसरा, अगर आपको मान लिया नहीं मिल रही ये चीज़ या कहीं से या नहीं है आपके पास, तो आप क्या करें, घर में आपके सौंठ और पीपल आपको पंसारी की दुकान से या किराने की दुकान से कहीं से भी मिल सकती है। तो मतलब सौंठ और पीपल दोनों को पीस करके आप थोड़ा सा उसका 2 ग्राम पाउडर लेकर के उसको आपने शहद के साथ मिला करके, जिसको हिचकी लगी है वो इसको चटा दें। तो दोस्तों, इसको जब तक वो ठीक नहीं होता है उसको चटाते रहें 1 या 2 टाइम सुबह शाम, तो हिचकी जो रोग है वो उसका जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, ये हिचकी के छोटे छोटे उपाय मैं बता रहा हूँ, इनको आप ज़रूर करें, क्योंकि इस वीडियो को शेयर करने का मतलब ये है कि ये चीज़ घर घर में पहुँच जाएगी, तो कभी भी किसी को भी प्रॉब्लम हो सकती है। ये कोई बड़ा रोग नहीं है, लेकिन बड़ा तब हो जाता है तो मतलब जब आदमी को ज़्यादा साल 1.5 साल ऐसे उसको हिचकी आती रहती है, तो दोस्तों उसको हृदय में भी दर्द हो जाती है, यानी कि उसकी जो पसलियाँ वो भी इकट्ठी हो जाती हैं, गले में पीड़ा हो जाती है। तो दोस्तों, इसलिए ये तकलीफ़ देह है। तो मैं चाहता हूँ इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करें और शेयर भी करें, और हमारा जो चैनल है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।